इतनी सारी घास इकट्ठा कर दिया तूने। ये देखो, पता नहीं मासी तो जाना तो चाची पता नहीं। एक और दादी आ गई देख। ये तो बड़ा काम ना है वे काम कर रहे हैं। नमस्ते जी। हाँ जी ठीक ठाक, तुम सुनाओ। बस बस रंगे पैरा और कल ही आज समझा। अच्छा आज गए होंगे ब्याह जो ना। अच्छा ले आओ। इतना छोटा लो बेटा। देख कितना सारा, देखो इकट्ठा कर दिया इसने। हाँ छोटा आप इकट्ठा करो। ये तो देखते